हेलो एवरीवन एंड वेलकम टू आवर चैनल शेड्स ऑफ मैक्स. आज है डे 4 इन फुकेट और आज का क्या प्लान है? आज हम सीखेंगे थाई कुकिंग. और हम लोगों पूरे हर दिन हम लोग थाई फूड खा रहे थे तो हमें बहुत अच्छा लगा एंड वी थॉट व्हाई नॉट गेट एन एक्सपीरियंस एंड लर्न कि कैसे हम थाई फूड को कुक कर सकते हैं. और यहाँ पर हमारे होटल में ही है ये थाई कुकिंग क्लासेस है. ये आपको बाहर भी मिल सकते हैं. थोड़ा हमारा एक्सपेंसिव हो सकता है क्योंकि होटल की वजह से इट्स कॉस्ट अराउंड 1000 पर पर्सन, मतलब 2000 एज अ कपल. हम लोग एज अ कपल सीख रहे हैं और बाहर ज़्यादा चीप ऑप्शंस मिल सकते हैं, बट हमको यही बहुत इजी लगा बुक करना. तो हमने यहाँ बुक कर लिया. फिर उसके बाद हमारे इस विलाज ऑल्टीट्यूड से हम चेकआउट करेंगे. ये बहुत ही अच्छा होटल था और मैं हाईली रिकमेंड करती हूँ अगर आप एक रिलैक्स और काम प्रिस्टीन जगह ढूंढ रहे हैं हॉलीडे स्पेंड करने के लिए, तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है. फिर उसके बाद हम एक नेक्स्ट होटल में चेक इन करेंगे. और वो होटल है पटोंग हाउस, या वो है पटोंग हिल पे नियर पटोंग बीच, और हम वहाँ पर न्यू ईयर सेलिब्रेट करेंगे. और हम लोगों ने वो होटल इसलिए चूज़ किया अपने लास्ट डेज ऑफ 2018 के लिए क्योंकि वो काफ़ी पटोंग बीच के पास बहुत हैपनिंग प्लेस पे है, बहुत ही वाइब्रेंट होगा जगह. तो हम लोग चाहते थे हमारा न्यू ईयर बहुत ही लाइवली बहुत ही वाइब्रेंट रहे, तो हम लोग इसलिए अब नेक्स्ट होटल जाएंगे. और आज सनसेट भी देखने वाले हैं, प्लान ये है. तो देखते हैं, प्लान तो बहुत सारी चीज़ें हैं करने को, तो हम क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं. सो आर यू गाइस रेडी टू गो अलॉन्ग विद अस? ओके, सो देन लेट्स गो. तो अब हम लोग जा रहे हैं हमारे थाई कुकिंग क्लास जो हमारे विला के रेस्टोरेंट में ही है. और ये था हमारा विला का रेस्टोरेंट, मैं आपको दिखाती हूँ. Vegetable spring roll, popia. In Thai we call popia. Yes. Okay. We have the rice, cheese, all right, plate. Yeah. Hopefully it should be nice. Yeah. Okay. If you like, it's okay. Yeah, it's very, very good flavors. See, some so oil is making it. Now I'm trying it. Okay. It looks very easy, but I'm sure it's not. It needs a lot of expertise. And then some vegetables. Yeah, you only have this. I will use glass noodles. Yes. Yeah, that's it. That's it. That was easy to pick. Too much. Yeah, you know that. Big. Like this. Is it too big? Should I? Yes. Is it okay? Yes. तो कंपटीशन ये है कि किसका स्प्रिंग रोल ज़्यादा सुंदर और ज़्यादा अच्छा बनता है. ओके. सौरभ को कितनी हेल्प चाहिए? Yes. No. कौन खाएगा ऐसे बैड लुकिंग स्प्रिंग रोल?
This is definitely not a spring room. This is a spring box. You can see the difference. It's okay, it's just first half. It's proper. Yeah. So, Saurav, are you happy with your spring room? Yes, now I understood. I took too much of. So, Saurav is going to try for the second time. So, let's see if he makes it better. सौरभ को स्प्रिंग रोल्स बहुत ही पसंद है और आज उसे समझ में आया कि वो इतना आसान नहीं है बनाना कि ज़्यादातर आसान है रो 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 इट्स बेटर बेटर देन द फर्स्ट वन है डेफिनेटली सो वी ईट आवर ओन स्प्रिंग रोल्स ओके जस्ट द गेम Okay, and next. The referee, and he'll tell us who wins. Uh-oh. But now Mega has learned from the experience. What? I have only seen it. So now you will not take too much in the first go. See, I get a mushroom. Oh, mine is already broken. I think I already know who is going to win. And we eat the ones we made. So I'll not eat yours. This is good. See? Oh! This is. Okay, just now. The game is over. So the referee is announcing the winner. We have the results already. The results already. Also ready. Yes. Okay, and the winner is me. This is this lady. And we have a winner, Mega. This is the lady. Oh wait, right. We're going to deep fry our spring rolls. We are going into the main kitchen. Okay. Yeah. I think case people. You deep fry your roll. Nobody wants to touch my spring rolls. Nobody wants to eat your spring rolls. These are not spring rolls. Because inside is cooked already, it just needs to make the... First dish is ready and it's spring rolls and Saurav ka favorite hai isliye Saurav ne spring rolls zarur usme rakha tha cooking method mein to ab Saurav ne seekh liya hai spring rolls kaise banate hain ab wo mujhe har sunday spring rolls bana ke khilayega aur khud bhi khayega and for you guys this is here is how you can make the spring rolls so you can pause this video and can see how we actually made it and what are the ingredients in it Actually, Tom Yam Kung, but you have mentioned the name Tom Yam Vegetable. You just say... For the name. Yes. Ginger? This is Kalan
yum. Okay. This ginger. Yeah, different. Different. Yeah. That's a meal. Different. Oh yeah, it's different. If no galangkang, it means no tom yum. Mm. Yeah. This is the main. It's the main ingredients. Okay. Basaman chili paste. Okay. Like dry chili. And very important is we put cinnamon. Cinnamon, okay. Cinnamon. That's why we have this fragrance. Half of first I need to put this milk. We will make it. Okay. That fragrance first. Okay. Okay, and then turn on. Just medium heat. More. Yeah. Okay. 1 in 10, right? And then. Okay, put more. Full. Full? Yeah. Take some moment, what time is it? All in. Onions. Yes, onions. Tofu. And potato. But usually we have to put potato first. Full. And then, yeah. तो हमारे दोनों डिशेस रेडी हो गए हैं. फर्स्ट है सूप और सूप का नाम है टॉम यम कुंग. ये यूजुअली प्रॉन से बनाते हैं बट हम लोग क्योंकि वेजिटेरियंस हैं इसमें वेजिटेबल्स हैं और इसको मैंने टेस्ट किया, ये बहुत ही अच्छा है. मैं अपने YouTube पे डाल दूँगी कैसे ये वाला बना है, तो आप देख सकते हैं ये सूप अगर आपको ट्राई करना हो तो. और सेकेंड जो है वो है मसमान करी. मसमान करी ये ऑरेंज वाला डिश है और ये एक्चुअली अरब से आया है बट इसे थाई फ्लेवर देके इसे थाई डिश कर दिया है और ये बहुत ही अमेजिंग है. और इसका भी मैं डाल दूँगी कि ये मैंने कैसे बनाया है. सो नाउ लेट्स डाइव इन. सो सौरभ, सो यू आर टेस्टिंग योर ओन मेड थाई फूड. यस, द सूप इज़ वेरी टेस्टी, लॉट्स ऑफ फ्लेवर्स. और अब मुझे तुम बना के खिलाओगे थाई फूड? मुझे रोज सब चीज़ें कटी हुई मिलेंगी, हर चीज़ रेडी होगी तो हाँ, बनाना बहुत आसान है. बनाना बहुत आसान है.
तो हम लोग का थाई कुकिंग क्लास अब खत्म हो गया है और जो हमने लंच में बनाया था वो खा भी लिया है, खा भी लिया है। तभी कमी पूरा ऐसा फुल हो चुका है बहुत, तीन कोर्स मेन्यू विद डेजर्ट तो बहुत सारा हो गया है। और शेफ ने डिक्लेयर किया है कि आई एम द विनर एंड सौरभ लॉस्ट, क्योंकि सौरभ ने मेरे स्प्रिंग रोल्स रोल्स ना बन के स्प्रिंग स्क्वायर्स बन गए थे, ऐसे बड़े बड़े पता नहीं क्या बनाया था, आप वीडियो में देख ही चुके होंगे। और आई एम द विनर एंड अब हम इस होटल से, इस विला से चेकआउट करेंगे और पटोंग बीच के होटल में चेक इन करने के बाद फिर हम लोग सनसेट देखने जाएंगे। ओके सो आगे क्या होता है वहाँ का प्लान आपको देखते हुए, यू विल सी इट। ओके